जो तूफान आप लोग देख रहे हैं ये बिस्मार्क में का तूफान है। इसको बोलते हैं स्नो स्टॉर्म। कुछ भी आगे दिखाई नहीं दे रहा है, फिर भी गाड़ी चला रहा हूँ आप लोग को दिखाने के लिए कि देखें नज़ारा। निकला हूँ इस तूफान में। कहते हैं जो तूफानों से टकराएगा वही इस दुनिया में जिंदा रह पाएगा। तो हम भी कोशिश कर रहे हैं तूफानों से टकराने के लिए। बहुत खूबसूरत नज़ारा है, शानदार, ज़बरदस्त। स्टॉर्म का अपना ही मजा है। वैसे कंटिन्यू 3 दिन स्टॉर्म रहने की संभावना है। देखें, मजे ले। और कहावत है बिस्मार्क अमेरिका के अलास्का के बाद सबसे ठंडा जगह है, और इस ठंडी में हम मज़ा लेने बाहर निकले। वैसे अभी टेम्परेचर -20 है।